Okay, friends, today we are going to talk about that nocturnal animals. What are the nocturnal animals? Nocturnal animals are the ones who take rest in the during the day or the light hours, and they come out at night, right? Have you ever seen them? What do you do? What do they do at night? Why? Okay, have you seen any nocturnal animals? There are so many nocturnal animals you see at night. They come out because of so many reasons, because they are afraid of light, or because they are afraid of other animals that they can spot them and eat them. So next is listen and check. Why do animals come out at night? Why do animals come out at night? Listen and complete the animal fact life. Animal fact life. Now, this is a specimen of an animal shown that it is known as tree penguin. I'll show you some pictures of it. For example, this is a picture, this is a better picture of this tree penguin. ये एक बेहतर पिक्चर आपको नजर आ रही है ट्री पेंगुइन की. इसमें थोड़ा सा दिखाया था बुक में, मैंने इसकी नेट पे से ली है कि किसी साइट से. बड़ी उनसे मेहरबानी अदा करके उनसे ये वाली कुछ फोटोग्राफ्स ली हैं ताकि आपको मजीद ट्री पेंगुइन के बारे में मालूम हो जाए, राइट. एंड दिस इज another photograph of a penguin, and this is yet another photograph of a penguin, right? So these are this is a paragraph on which we have to fill in the blanks. But before that, I'll read you a paragraph giving information about this tree penguin. This is also known as giant tree penguin of Africa, right? Okay, this is the giant tree penguin. This is the giant tree penguin, and we'll talk about it in a bit detail, and then we'll go over to the fill in the blanks part of it, right? So it's a unique looking mammal, from the skinny insect seeking nose to the end of the scaled tail. The pangolin looks like an ant-eater from outer space. Pangolins are sometimes called scaly ant-eaters, but they aren't related to ant-eaters. They are mammals in a family of their own. यानी ये क्या होते हैं भाई, ये जो पेंगुलिन्स होते हैं, दे आर बड़ी मुख्तलिफ किस्म की मैमल होते हैं. ये होते मैमल हैं, राइट. तो ये जो है ना, फ्रॉम द स्किनी इंसेक्ट सीकिंग नोज, यानी इनकी पतली सी एक जो नोज आपने देखी है ना, उसमें बड़ी स्किनी सी और इंसेक्ट्स को सूंघने वाली, इंसेक्ट्स को पकड़ने वाली, छोटे छोटे कीड़ों को पकड़ने वाली नोज जो होती है, और उसके स्केल्ड उसकी टेल होती है. वो जो है ना, उसके एंड पे ना वो जो टेल होती है उस पर स्केल्स होते हैं, ठीक है, बड़े सख्त किस्म के स्केल्स होते हैं. इसके बारे में मजीद हम पढ़ते हैं. द पेंगुइन लुक्स लाइक एन एंट ईटर फ्रॉम आउटर स्पेस. पेंगुइन्स जो होते हैं बाहर से देखने से तो आपको ऐसे ही लगते हैं कि ये एंट ईटर टाइप की कोई चीज़ है, जो कि कोई चूंटियाँ या वो बाकी चीज़ें खाती है. अब मैं आज को मजीद तफसील में आपको बताता हूँ. पेंगुलिन्स समटाइम्स कॉल्ड scaly anteaters, but they aren't related to anteaters. They are mammals in family of their own. Pangolins को कई दफ़ा लोग कंफ्यूज कर देते हैं कि ये एंट ईटर्स हैं, मगर नहीं, वो ऐसा है कि इनकी एक प्रॉपर एंट ईटर्स की फैमिली में नहीं आते. ये अब इनकी अपनी एक फैमिली है, ठीक है, इनकी अपनी अलग फैमिली है. एनिमल की जो मुख्तलिफ फैमिलीज में डिवाइड किए गए हैं, तो इनकी अलग टाइप की फैमिली है. इंस्टेड ऑफ हैविंग हेयर एंड क्विल्स, the pangolin has overlapping scales that feel a bit like a fingernails. ये जैसे बाकी चीज़ों के, वैसे बाकी जानदारों के जो है ना जिस्म के ऊपर बाल होते हैं, ये छोटे छोटे जानवरों के ऊपर बाल होते हैं, जानवरों के ऊपर बाल होते हैं या फर होती है, उसकी जगह इनकी जो है ना, इनके स्किन पे क्या होता है कि स्केल्स होते हैं. ये जो बड़े सख्त किस्म की, जैसे हमारे होते हैं ना नाखून, उस तरह की एक चीज़ होती है. The scales are made of keratin like our fingernails. ये जैसे हमारे फिंगर नेल्स होते हैं ना, ये केराटिन टाइप की, केराटिन एक चीज़ होती है, उससे बने हुए होते हैं. तो ये जो है ना फिंगर, इसके भी जो स्केल्स हैं उसी चीज़ के बने हुए हैं. They grow at the base and weigh down at the tip as the pangolin brushes up against branches and tree trunks.
ये क्या होते हैं कि ये जैसे हमारे नाखून नीचे से बड़े होते रहते हैं अपनी जड़ से, इसी तरह इनके भी ये स्केल्स बड़े होते रहते हैं और ये अपनी जो जाके उछल कूद करता है उनके दरख्तों के ऊपर, तो उसकी वजह से इसके वो जो है ना वो गिरते रहते हैं स्केल्स। द स्केल्स आर लाइट एंड थिन विद शार्प एजेस। ये बड़े बारीक से और बड़े हल्के से होते हैं मगर इनकी धार बहुत तेज होती है। एंड दे आर अटैच्ड एट द बेस ऑफ द पेंगुलिन्स थिक स्किन, और ये उसकी स्किन के अंदर जो है ना बिल्कुल अटैच होते हैं। These scales cover most of the pengulin's body except for the belly, snout, eyes and ears. ये जिस्म जो है ना उसका ज्यादातर जो है इसका वो इन स्केल्स के साथ भरा हुआ होता है। एंड दे कैन बी डार्क ब्राउन टू डार्क ऑलिव ब्राउन। ये डार्क ब्राउन कलर के भी हो सकते हैं और डार्क ऑलिव जैतून के कलर के भी हो सकते हैं, पेल ऑलिव भी हो सकते हैं और येलोइश भी हो सकते हैं। मुख्तलिफ कलर्स के इनके स्केल्स होते हैं। फ्लैट स्केल्स कवर द टॉप ऑफ द पेंगुलिन्स हेड एंड टेल। जो कुछ जो होते हैं ना जो बिल्कुल सीधे खड़े हुए नहीं होते, जो बिल्कुल सीधे होते हैं वो स्केल्स, वो उसके पेंगुलिन्स के सर के ऊपर और टेल के एंड पे होते हैं। The pengulin's belly and face has soft pale hairs. पेंगुलिन की जो बेली होती है वो नीचे बड़ी सॉफ्ट होती है और जिसकी जो ना नीचे उसके ऊपर जो पेट होता है उसके ऊपर छोटे छोटे बाल होते हैं। इट्स हेड इज स्मॉल एंड पॉइंटेड। इसका जो सर है छोटा होता है और आगे नुकीला सा होता है। एंड इट्स टेल इज लॉन्गर देन इट्स बॉडी, और इसकी जो दुम है उसकी अपनी बॉडी से भी बड़ी होती है। Like other wildlife that dine on ants and termites, pangolins have no teeth. जैसे बाकी भी कुछ ऐसे जानवर होते हैं कि जो चींटियों को या दीमक को खाते हैं, पेंगुलिन के भी टीथ नहीं होते। There are 8 pangolin species including tree pangolins. एक ट्री पेंगुलिन्स जो होते हैं ये हमने जो देखा है ये एक ट्री, इसमें से 8 जो इसकी स्पीशीज है ना 8 फैमिलीज हैं, उनमें से एक टाइप में से ये ट्री पेंगुलिन होता है। ट्री पेंगुलिन्स आर सॉलिटरी एंड नॉक्टर्नल। ये बड़ा तन्हाई पसंद होते हैं। और नॉक्टर्नल जो होते हैं, क्या नॉक्टर्नल का मतलब है जो चीज़ें जो जानवर रात के वक्त बाहर निकलते हैं। एज देयर नेम सजेस्ट दे स्पेंड मोस्ट ऑफ द टाइम इन ट्रीज यूजिंग हॉलो ट्रीज फॉर शेल्टर। इनको हम जो है ना इसीलिए बोलते हैं ट्री पेंगुलिन्स कि जी इनको ट्री पेंगुलिन्स सॉरी कई दफ़ा गलती से मेरे मुंह से पेंगुइन निकल जाता है, आपने भी ख्याल रखना है, दिस नॉट पेंगुइन, दिस इज पेंगुलिन, ठीक है जी। सो ये ट्री पेंगुलिन्स के नाम से ही पता लगता है कि जी ये जो है ना दरख्तों की जो खाली तने होते हैं उनके बीच में रहते हैं। ट्री पेंगुलिन्स हैव अ prehensile tail that helps them hang on tree branches. इनकी ऐसी ज़बरदस्त किस्म की दुम होती है ना कि जो ऐसे इनको दरख्तों के साथ लटकने का भी काम जो है ना फ़ायदा दे देती है। The tip of the tail is bare to give them an extra grip. जो दुम का बिल्कुल आखिरी हिस्सा होता है ना वो जो है ना बिल्कुल स्केल्स नहीं होते उस पर, ताकि इसको ग्रिप वगैरह आराम से कर सके। स्केल तो क्योंकि सख्त होते हैं तो इसकी ग्रिप करनी उसमें से मुश्किल होती है, उसमें से फिसल जाता है। सो while strolling along branches or on the ground, pangolins curl their claws underneath their feet and walk on their knuckles. ये जब चल रहे होते हैं ना तो क्या करते हैं कि जी अपने जो होते हैं ना उनके जो बहुत सख्त किस्म के पंजे होते हैं, इनको क्या करते हैं अपने पैरों के नीचे जो है ना इनको आस्ता रोल कर लेते हैं और ताकि और अपने उन पे ना मुट्ठियों पे चलते हैं ताकि जो है ना वो उनकी वरना वो खुबती रहती है ना ज़मीन में तो उनकी रफ्तार आस्ता आ जाती है, इसलिए वो ऐसा करते हैं। दे आर स्लो मूविंग एंड ऑफन वॉक ऑन दी हिंड लेग्स। ये बड़े स्लो मूविंग होते हैं। इनकी एक तीसरी लेग भी जो होती है इसको हिंड लेग बोलते हैं, उस पर आम तौर पर चलते हैं। यूजिंग टेल एज ए ब्रेस, और जो है ना दुम को भी इस्तेमाल करते हैं किस काम के लिए कि दुम को वो जो है ना उसमें उसको चलने में मदद देती है। They are also capable swimmers and climbers and they can run faster than you might think. ठीक है जी, अगर आप इनको खतरा नजर आए तो वो बहुत अच्छा तैर भी सकते हैं और बड़े तेज ऊपर क्लाइंबर्स भी हैं, बड़े तेज चढ़ भी जाते हैं अगर उनको खतरा नजर आ जाए।
ठीक है जी। ये हमने आपको पैराग्राफ मैंने इसलिए पढ़ाया है सो दैट आपको इसमें काफ़ी सारे हिंट्स मिल जाएंगे उसको जो नेक्स्ट हमने अभी जो फिल इन द ब्लैंक्स वाला पार्ट करना है। ठीक है जी, तो हम उस पर चलते हैं, फिल इन द ब्लैंक्स वाले पार्ट। जी, तो हम आपको भी एक छोटा सा क्लिप दिखाएंगे जो हमने बहुत मेहरबानी की है, नेशनल ज्योग्राफिक ने हमें जो है ना दी है इसकी इस्तेमाल करने की। तो ये पेंगुइन्स का जो ये एक जो है ना हम आपको छोटा सा क्लिप दिखाएंगे, इसमें आपको पता चलेगा कि पेंगुइन जो है कैसे मूव करते हैं और उनके ऊपर फिन्स कैसे होते हैं और वो अपने फिन्स से अपने आप को कैसे बचाते हैं। सो दिस इज गोइंग टू बी a short clip for the pangolins. And I'm sorry I keep saying penguin, but you must correct me whenever I'm wrong. So this is a tree pangolin, and we'll see that how it moves on the ground, and then we'll see that how it protects itself from the other animals like tiger, etc., with the help of its scales. So let's see that how it moves on the ground and how does he uses his scales. You see, this is pangolin. Pangolin जो है ये it can be a size of a cat. Small pangolins भी होते हैं and there are giant pangolins जो कि it can weigh up to 70 pounds. ठीक है, तो these are the scales of the pangolin. ये इनकी मदद से ये अपनी जो है ना प्रोटेक्शन करता है, बहुत शार्प होते हैं। तो ये जैसे टाइगर वगैरह ये दूसरे हंटर्स होते हैं इनसे वो अपनी जान बचाता है। ठीक है ना जी। तो ये पेंगुलिन जो है इसकी हमने छोटा सा एक क्लिप देखा। ओके, नाउ वील से गुड बाय नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए, एंड प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, और हमें अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिए, और इस एक्सरसाइज को थोड़ा सा आपने इस्तेमाल करते हुए दिमाग जो है ना यूज़ करना है और इसको अच्छी तरीके से देखना है, और इसको फिल इन द ब्लैंक्स जो मैंने आपको एक पहले पैराग्राफ जो लिख के बताया था उसकी मदद से जैसे हमने किए हैं, तो वो आपको आस्ता आस्ता एक पैराग्राफ से पढ़ के यू शुड नो हाउ टू फिल इन द ब्लैंक्स, यू शुड नो एंड यू शुड रिमेंबर व्हाट ऑल यू रीड, एंड देन यू शुड बी एबल टू fill in the blanks in the any given paragraph, right? I hope you are enjoying these learning techniques, and I'm trying to employ all my energies. अगर आप लोगों के पास सजेशन हुआ करें तो ज़रूर दिया करें। I'll be thankful to you. Thank you very much.